This 499 rupees blow dryer is exactly the dupe of the viral Bombay 3-in-1 multi-styler. It comes with 3-speed control gear, high, medium and low. Now how to use it? तो दोस्तों इस ब्लो ड्रायर ब्रश को यूज़ करने से पहले आपको एक अच्छा सा हीट प्रोटेक्टेंट स्प्रे यूज़ करना है। हेयर आई एम यूजिंग बीब्लन टेक्स तारिनी इंस्टेंट स्मूथ एंटी फ्रिज हेयर स्प्रे। दोस्तों इस हीट प्रोटेक्टिंग स्प्रे को आपको अपने बालों पे शैम्पू, कंडीशनर और टॉवल ड्राई करने के बाद यूज़ करना है और उसके बाद आपको अपने बालों पे सेक्शन बाय सेक्शन इसे स्प्रे करना है और फिर आपको अपने बालों के हर सेक्शन को ब्लो ड्राई करना है ताकि प्रोडक्ट हीट के साथ एक्टिवेट हो सके। तो अगर आप भी ये ब्लो ड्रायर परचेज करना चाहते हैं देन कमेंट फॉर लिंक और ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।